आज हम बनाने जा रहे हैं डेनन का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR-1912। क्या फॉल्ट है पहले इसको समझते हैं। पीस चालू है, ऑन पोजीशन में है। जिन हमारे मित्र का है उनकी शिकायतें हैं दो तीन। पहला तो नो साउंड में है, दूसरा HDMI कभी कनेक्ट होता है कभी नहीं होता है, तीसरा कभी कभी इसमें आवाज़ आ जाती है अपने आप, और कभी 2 चैनल में आवाज़ आती है, कभी 3 में आती है, कभी चलते चलते वो भी बंद हो जाती है। इस प्रकार की शिकायतें हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो हम इसकी प्राथमिक उपचार अक्सर मैं करता हूँ। इसके ऊपर कुछ केमिकल लगाया गया है ऐसा लग रहा है, काफ़ी चमक है इसमें। WD-40 टाइप की केमिकल्स। स्मेल से तो वैसा ही महसूस हो रहा है। ठीक है, चलिए देखते हैं। इनपुट सेलेक्टर PCB की भी कंडीशन ठीक नहीं है। ऑल चैनल वर्किंग गुड, एवरीथिंग वर्किंग गुड। और इस वर्किंग गुड के पीछे की कहानी काफ़ी लंबी चौड़ी है, जो मैंने आपको नीचे के PCB यूनिट्स क्लीन किया था, वॉश किया था, जिसकी PCB की ट्रैक्स काफ़ी सड़े हुए थे, रस्ट थे। उनको हमने सही किया है, ठीक किया है। फाइनली ये वर्किंग है। हम चर्चा करेंगे कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की, जिस पर आप सभी ध्यान दें। शुरुआत करते हैं यहाँ से। 1.78, 3.3, 1.2, 1.1 लगभग, 1.74, 1.8 है। ये IC में कुछ दिक्कत है। हमने यहाँ पर यूनिवर्सल रेगुलेटर का इस्तेमाल किया है, इस बात का आप सभी ध्यान दें। और यहाँ पर है अपना मेन सप्लाई 5 वोल्ट 4.98, जो कि स्मॉल प्राइमरी पावर सप्लाई से आता है। ध्यान दीजिए इन सभी सप्लाइयों पर, अनिवार्य है, आना चाहिए।
सर्विस मैनुअल की सहायता से हम कुछ सप्लाइयों पर ध्यान देंगे। D3.3 मैंने अभी हमने ये 4 और एक यहाँ पर है 5 रेगुलेटर्स की सप्लाई हमने दिखाई थी। ज़्यादा है, कितने टोटल 6 हैं, इसमें 5 है, तो छठा किधर है? नीचे के हिस्से में लगा होगा शायद। 2 2 4 1 5, यहाँ तो 5 ही दिख रहा है। सर्विस मैनुअल पे 6 है। खैर, ये सभी महत्वपूर्ण हैं, इन सभी सप्लाइयों पर आप ध्यान दीजिए। ये इतनी सप्लाई आनी चाहिए, अनिवार्य है। वन 1.1 है डिजिटल पावर। ये ई पावर इंटरनेट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 1.2 डिजिटल वीडियो। 1.8 ये D5 वोल्ट डिजिटल ऑडियो के लिए इस्तेमाल किया जाता है। D5 वोल्ट लिखा है लेकिन 3.3 है, ध्यान दीजिएगा इस पर जरा। ये है कहाँ? अच्छा, ये जो 2 IC है यहाँ पर लिखा है AVR 1712 ओनली, ये है 1912। ध्यान दीजिए इस पर। ये जो ब्लैक डॉट्स की मार्किंग है, यहाँ पर है कुछ सप्लाई CEC 3.35। ये CEC जितनी भी सप्लाइयाँ हैं HDMI सेक्शन के लिए इस्तेमाल की जाती है। AVR 1712 में इस सेक्शन का इस्तेमाल किया गया है, इस पर ध्यान दीजिएगा। और ये है अपना डिजिटल IC के लिए जो है ऑडियो PLD लिखा हुआ है। 3.3 और 1.1। ये इतनी महत्वपूर्ण सप्लाई है जो कि अनिवार्य है, आना चाहिए।